has now shifted to Mumbai. Students and activists are at Mumbai's August Kranti Maidan. They've gathered for a protest against the Citizenship Act. This was meant to be one of the bigger protests of the day. Celebrities, actors like Huma Qureshi, Sushant Singh, Rahul Dholakia, the director, they're there at the protest. Slogans are being raised against the central government. The Uddhav Thackeray government in Maharashtra has given permission for this particular protest. Remember, Uddhav Thackeray had earlier compared the crackdown on protesters in Delhi's Jamia University with Jallianwala Bagh massacre. The Mumbai police has urged protesters to maintain peace and avoid any untoward incidents. The police have installed CCTVs and deployed drones to monitor the protest. Reserve forces have also been put on standby in the area. आगे की लड़ाई किस प्रकार से रहेगी? सॉरी, आगे की जो अगस्त क्रांति मैदान में आज जंग, सर वो देखेंगे, आज बहुत से लोग आए हैं यहाँ पर, इकट्ठा हुए हैं, एक साथ मिलकर वो आवाज उठा रहे हैं कि कुछ चीजों में सही नहीं लग रही है, तो ये विरोध किस बात का है, क्योंकि ये पूरा ड्यू प्रोसेस हुआ है, सर ऑपोजिशन इज टू रेज योर वॉइस अगेंस्ट समथिंग इज एब्सोल्यूट डेमोक्रेटिक राइट. Yeah, people are raising their voices, and I subscribe to the view that there seems to be a certain amount of discrimination in what has been planned and what is happening. And as a citizen of this country, and as somebody who has been born and is grown up with a certain idea of what India is, it is important for me to raise my voice. What is the point in this that you don't like? Sir, I don't want to discuss details right now and scream on top of my voice and talk to you. I'll talk about this in more detail with somebody else. Amit Shah ka kehna hai ki jo log India mein reh rahe hain unko takleef nahi hogi, chahe wo koi bhi kaam kare. Bilkul. To phir protest kis baat ka? Protest kis baat ka? To phir sir aap ghar chale jaiye, aap kyun aake cover kar rahe hain protest ko? No, no, jo already India mein reh rahe hain unko koi takleef nahi hogi. Ji. Unko koi sawal nahi hai. Haan, lekin sir, lekin agar aap dekhe un details mein to aisa lag raha hai ki ho sakta hai kuch. Aisa lagta hai na ki ho sakta hai, matlab agar aap padhenge kya maine dekha usme, to it seems like it's a possibility. And people here, why would so many people be concerned? If everything was okay, why would so many people be concerned? Not just in Mumbai, in Assam, in Delhi, in Bangalore, in Hyderabad. Why are people concerned? Faran, as a celebrity, aap kya message dena chahoge? मैम, मेनी एक्टर्स आर ज्वाइनिंग इन दिस प्रोटेस्ट. आप किस चीज के लिए यहाँ पर प्रोटेस्ट में शामिल हुई है ये जानना चाहेंगे? आप सेलिब्रिटी हैं, पीपल लुक अप टू यू. प्लीज डोंट टेक माय इंटरव्यू, देयर आर लॉट्स ऑफ अदर पीपल, रेगुलर पीपल. आई थिंक आप उनसे बात करिए, यू नो एग्जैक्टली व्हाई आई एम हियर. आई डोंट वांट टू मेक अ स्टेटमेंट, ऑनेस्टली आई एम हियर, दैट्स अ स्टेटमेंट इनफ अबाउट व्हाट आई फील अबाउट दिस. आई डोंट वांट टू से टू मच, बट आई फील देयर सो मेनी द कॉमन पीपल ऑफ इंडिया, यू शुड टॉक टू देम एंड रियली आस्क देम व्हाई आर दे हियर. आप वेल नोन चेहरा हैं, आप सेलिब्रिटी हैं, पीपल लुक अप टू यू. मैम डोंट रन अवे, मैम देखिए, पीपल लुक अप टू यू. तो पूरे देश भर में ऐसा माहौल बन रहा है, दिल्ली में हमने देखा क्या हुआ, मुंबई में अब ये हो रहा है, देश के कई और हिस्सों में भी हो रहा है. व्हाट आर योर थॉट्स एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम? Well, it's very sad and very tragic, and it's not right. It's unconstitutional. It's undemocratic, and I feel the fact that citizenship in our country is being decided on the basis of religion defeats the very purpose of our constitution. आवाज दबाई नहीं होनी चाहिए, violence नहीं होनी चाहिए. सुनिए, बातचीत हो, दोनों पक्ष में से जो भी गलत है आपस में बैठकर बातचीत करेंगे तभी तो पता चलेगा. सो दैट्स व्हाट आई हैव बीन रिक्वेस्टिंग, एंड आई एम हैप्पी, सबको साथ देखकर बहुत खुश हूँ. वायलेंस एक बहुत बड़ी चिंता है सब जगह पे. दिल्ली में हमने देखा खास करके प्रोटेस्ट पूरे वायलेंट टर्न हो गए थे, जामिया मिला में हमने जो देखा, और उसके बाद एक दूसरा रूप हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर पहली बार आप जिस इंडस्ट्री से आते हैं उससे भी कई सारी प्रतिक्रियाएं वहां पर उभर कर सामने आ रही है. कई लोग उसके पक्ष में विपक्ष में अपनी अपनी भूमिकाएं वहां पर रख रहे हैं. क्या लगता है आपको कि आज की तारीख में आपकी आप जिस क्षेत्र से आते हैं वहां के लोगों को क्या करना चाहिए, क्योंकि आपका काफी प्रभाव पड़ता है जो आप बात रखते हैं सोशल मीडिया पर हो या बाकी जगह पर, उसके बारे में आप क्या? मैं तो भारत से आता हूं, हम आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं, खत्म करो यार नफरतें. आपका मानना था कि आवाज उठाने के लिए आपका कॉन्ट्रैक्ट कहीं ना कहीं टर्मिनेट हो गया है आपके एंकरिंग का, कहीं डर है इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं कि इस तरीके के मुद्दों पर आवाज उठाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी? मुझे नहीं पता इंडस्ट्री में क्या डर है क्या नहीं है, मेरे इतना उठना बैठना भी नहीं भाई, और मुझे अभी तक ये भी नहीं पता, मैं खुद जवाब ढूंढ रहा हूँ कि अचानक से मेरे साथ ये क्यों हुआ है. लोग इसे देख रहे हैं जोड़ करके,
मेरे प्रोटेस्ट में मेरे पार्टिसिपेशन को लेकर के, और मैं भी जानने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे अभी तक कोई जवाब मिला नहीं है। आई जस्ट फील इट्स अ बिट अनफेयर टू एवरी टाइम टारगेट बॉलीवुड। आई मीन वी आर सिटिंग डक्स विद आवर मूवी रिलीजेस, वी गेट टारगेटेड, इफ वी से समथिंग वी गेट टारगेटेड इन सम फॉर्म। I think everyone, every citizen of India who feels responsible for something should come out and say something. We need to be a little bit more proactive, and we should not be afraid. Box office is one thing, and I don't think the people of India are going to really charge you and attack you if you say some one thing or the other. So come out and be more open. Maybe this is your chance. Do it. जो आज ये देश में ऐसी सरकार का जो बाबा साहब के उस संविधान को अंगूठा दिखाना चाहती है, उनका मुकाबला करने के लिए आज जो एक आगाज किया है, मुझे नहीं लगता है कि इन विद्यार्थियों में ये तमाम लोग जो है किसी इलेक्शन में खड़े होने वाले हैं। और ये बदकिस्मत है ये सरकार जो कह रही डराया जा रहा है, डरे तो वो खुद हैं, किस बात के लिए? उनको ये नहीं मालूम कि जिनके लिए उन्होंने सोचा कि हमें ना कानून जब बनाए जिससे कि हमें वोट मिलेगा, वो ही उनके खिलाफ खड़े हो। वी कैन सी स्वरा भास्कर ऑन द स्टेज हियर इन मुंबई, शी हैज रीच्ड हियर एंड शाउटिंग स्लोगन्स। इफ यू कैन हियर द आजादी स्लोगन्स हियर, शिफ यू नो, आई थिंक मुंबई इज द ओनली सिटी वेयर आर्टिकल 144, सेक्शन 144 वॉज नॉट इम्प्लीमेंटेड, and only because of that the crowd could gather at August Kranti Maidan. But it's not only in support of CAA but also against the CAA. So both the crowds were given a chance to do their protest, gather at a designated place and do the live. You know, I think this is the clear visual you can see from here. You know, so